तो भाई फाइनली पहुंच चुके हैं हम भाई रामबाड़ा के मतलब पास ही है। और यहाँ से ना व्यू चेक करो भाई कितनी। तेरे नाम की जोत में ये देखो पर वाटरफॉल। अब यहाँ से बच्चा रामबाड़ा है 10 किलोमीटर, उसके बाद बाबा का धाम, और उससे पहले 1 किलोमीटर पहले ना दोस्तों जो ये पुल है ना, ये पुल आपदा में बह गया था 2024 में जो बाढ़ आई थी जब बादल फटा था। तो ये पूरा पुल ना बह गया था, मतलब जो नया पुल बना था ना। तो जो अभी जो पुराना पुल था वो तो टिका हुआ था, बाकी जो नया पुल था वो बह गया था। और अभी इसका मतलब काम